नमस्ते। यदि पति पत्नी के बीच हमेशा लड़ाई झगड़ा रहता हो या मन में मन मुटाव रहता हो तो खुम्भी छतरी का फूल जो एक तरह की वीटी है, हमको ये कई जगह उगी हुई मिल जाती है, सफेद सफेद कलर की, और इसका मशरूम जैसा आकार होता है। खुम्भी छतरी का फूल अपने घर में लाकर या तो इसकी सब्जी बनाकर या किसी भी तरह अगर हम इसको बनाकर खाएंगे तो इससे दोनों के बीच मधुरता आएगी तथा आपसी प्रेम बना रहेगा।